अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी। ब्राज़ील के अमेज़न रेन फॉरेस्ट के अंदर पिछले 2 हफ्तों से एक भयानक आग लगी है जो कि 2 हफ्तों से बुझने का नाम ही नहीं ले रही। ये इतनी भयानक आग है कि इससे पहले तारीख में इस जंगल के अंदर ऐसी आग कभी नहीं लगी। अब बहुत सारे लोगों ने इस न्यूज़ के बारे में नहीं सुना होगा और जिन लोगों ने सुना होगा यकीनन उन लोगों ने इसे इतना सीरियसली नहीं लिया होगा, लेकिन आपको इसे सीरियसली लेना चाहिए क्योंकि इसके असरात आपके घर तक भी पहुंचेंगे। देखें, अमेज़न रेन फॉरेस्ट पूरी दुनिया के जंगलात का तकरीबन 20% हिस्सा है, इसीलिए इसे लंग ऑफ द अर्थ भी कहते हैं, यानी कि इंसान के सांस लेने वाले फेफड़े। और ऐसा इसलिए क्योंकि आप जानते हैं कि दरख्त ऑक्सीजन प्रोड्यूस करते हैं जो कि हम इंसानों के सांस लेने के लिए बहुत ज़रूरी है। अब तक अमेज़न रेन फॉरेस्ट का तकरीबन 54,000 स्क्वायर किलोमीटर का रकबा जल चुका है और बिल्कुल खाक बन चुका है। इसमें मौजूद कई हज़ार जानवर भी मर चुके हैं, कई पौधे और नायाब नस्ल के जानवर भी इसमें शामिल हैं। ये आग इतनी भयानक है कि इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा लें कि अमेज़न रेन फॉरेस्ट के आसपास के इलाकों के अंदर जब बारिश हुई तो बारिश के कतरों के अंदर भी कार्बन मिला हुआ था जो जलने के बाद इकट्ठा होता है। अब बाज़ार सुनने में लग रहा होगा कि शायद ये रकबा इतना ज़्यादा नहीं होगा जो जला है। कंपैरिजन के लिए बताता चलूँ कि ये रकबा टोटल इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश के टोटल रकबे से भी ज़्यादा है। इस फॉरेस्ट के अंदर दुनिया की तकरीबन 30 लाख स्पीशीज़ मौजूद हैं, 430 नस्ल के मैमल्स, पौधों की 40,000 नस्लें, 1300 परिंदों की नस्लें और 2.5 मिलियन कीड़े मकोड़ों की नस्लें इस जंगल के अंदर मौजूद हैं जो कि सब की सब जल रही हैं। अब अमेज़न रेन फॉरेस्ट में लगने वाली आग कोई नई बात नहीं है, ऐसा पहले भी होता रहा है, लेकिन इससे भयानक आग इससे पहले कभी नहीं लगी जो ऐसे बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए। ये हर मिनट के अंदर इतना जल रहा है जितना 3 फुटबॉल ग्राउंड, और इस आग से उठने वाले असरात इतने ज़्यादा हैं कि अमेज़न रेन फॉरेस्ट के साथ मौजूद शहर sao Paulo, जो कि इस फॉरेस्ट से तकरीबन 2300 किलोमीटर दूर है, वहाँ बिल्कुल दिन की रोशनी के अंदर भी ऐसा लग रहा है कि जैसे रात है। वहाँ आग के धुएं की वजह से सूरज की रोशनी इस शहर तक नहीं पहुँच पा रही, जिसकी वजह से दिन के अंदर भी इस शहर के अंदर ऐसा लग रहा है कि जैसे इस वक्त भी रात का वक्त हो। और ये धुआं तकरीबन 3000 किलोमीटर के एरिया तक भी फैल गया है और माहिरीन के मुताबिक पूरी दुनिया के ऊपर इसके असरात होंगे क्योंकि ये जंगल दुनिया के सबसे बड़े इकोसिस्टम का काम करता है। वैसे तो अमेज़न रेन फॉरेस्ट में ये बारिश होती रहती है, लेकिन 2 हफ्ते गुजर चुके हैं और यहाँ पर बारिश का कोई नामो निशान नहीं है और इस आग को रोकना भी नामुमकिन हो चुका है। अमेज़न रेन फॉरेस्ट का तकरीबन 60% हिस्सा ब्राज़ील में मौजूद है, जबकि 13% पेरू, 10% कोलंबिया और बाकी बचा हिस्सा दूसरे ममालिक में भी मौजूद है। ये जंगल वाटर साइकिल को भी मेंटेन करता था। इस धुएं के बादल इस तरह से फैल चुके हैं कि आप इन बादलों को सैटेलाइट के जरिए खला से भी देख सकते हैं, और माहिरीन का यही कहना है कि इसके असरात पूरी दुनिया तक पहुंचेंगे क्योंकि जब ये इकोसिस्टम तबाह हो गया तो जाहिर सी बात है कि इंसानों के सांस लेने के लिए मज़ीद दरख्त लगाने की ज़रूरत पड़ेगी। और दूसरी वजह आप जानते हैं कि दरख्त टेम्परेचर में भी कमी का बायस बनते हैं। सो इस जंगल के तबाह होने की वजह से दुनिया भर के अंदर टेम्परेचर भी बढ़ेगा और आर्टिक ओशन और पोलर आइस पिघलने से पूरी दुनिया के अंदर समुद्री सतह के लेवल के अंदर भी इजाफा होगा, जिससे सैलाब आएंगे। इसके अलावा टेम्परेचर बढ़ जाने की वजह से खुश्क साली के असरात भी बढ़ेंगे और ग्लोबल वार्मिंग के अंदर मजीद इजाफा होगा। ब्राज़ील के सदर ने इस अलार्मिंग सिचुएशन पर ट्वीट किया कि हमारा घर जल रहा है और ये सिर्फ हमारा नहीं बल्कि पूरी दुनिया का क्राइसिस है, क्योंकि जाहिर सी बात है कि अमेज़न रेन फॉरेस्ट पूरी दुनिया के लिए लंग्स का काम करता है। सो अगर इसको बचाने के लिए कोई इक़्तिदामात ना किए गए तो सिर्फ हम नहीं बल्कि पूरी दुनिया इसके नताइज भुगतेगी। sao Paulo शहर के गिर्द हर तरफ अंधेरा छाया हुआ है और ये दिन के अंदर भी रात का मंजर पेश कर रहा है। अमेज़न रेन फॉरेस्ट वैसे तो मैंने बताया कि पहले भी जलता रहा है, लेकिन इस बार इसके जलने के वाक़यात के अंदर तकरीबन 83% इजाफा हुआ है, जिससे ऐसे लगता है कि लोग जानबूझकर या अपनी आदत की वजह से इसको जला रहे हैं और उनकी नाअहली की वजह से ऐसा हो रहा है। क्योंकि अगर हम इसके जलने की वजूहात पर गौर करें तो माहिरीन का इसके बारे में ये कहना है कि नॉर्मली सूरज की रोशनी की वजह से भी अक्सर यहाँ पर आग लग जाती है, जो कि कॉमन सी बात है, और उस आग को बुझाना भी बहुत आसान था। लेकिन आप यकीन नहीं करेंगे कि कुछ NGOs जानबूझकर इस जंगल के अंदर आग भी लगा देती हैं ताकि बाद में चैरिटी के नाम पर और इन जानवरों और पौधों को बचाने के नाम पर चंदा इकट्ठा कर सकें। उसके अलावा सबसे बड़ी वजह जो इसके बारे में बताई जा रही है वो ये है कि यहाँ पर रहने वाले फार्मर्स अपनी ज़मीन को बढ़ाने के लिए खुश्क पत्तों को जानबूझकर आग लगा देते हैं ताकि उनकी ज़मीन का एरिया बढ़ सके, और उन्हीं में से एक किसान ने कुछ ऐसे ही काम किया होगा और उसको अंदाज़ा नहीं था कि ये आग बढ़ते बढ़ते इस बड़े रकबे पर फैल जाएगी जिसे बुझाना भी मुश्किल हो जाएगा। पूरी दुनिया के अंदर इस धुएं की वजह से एक दहशत फैल चुकी है और लोग इसकी वजह से होने वाले असरात पर बहुत फिक्रमंद नजर आ रहे हैं। अमेज़न रेन फॉरेस्ट से ही बारिश का सर्कल भी मेंटेन होता था, यानी बारिशों के लिए इवेपोरेट होने वाला पानी अमेज़न से ही ऊपर आसमान की तरफ बारिश बरसाने के लिए जाता था, जिसकी वजह से दुनिया भर के अंदर बारिशों का सिलसिला भी डिस्टर्ब हो जाएगा।
اتنے بڑے ایریا پر لگی آگ کو بجھانا ویسے تو بہت مشکل کام ہے، لیکن اگر تمام ممالک مل کر اس پر کوئی ایکشن لیں تو اس کا کوئی پازیٹیو ریزلٹ نکالا جا سکتا ہے، کیونکہ پانی کے ہیلی کاپٹر بھی اس آگ کو بجھانے میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ یہاں پر کسی طرح سے آرٹیفیشل رین بھی کروائی جا سکتی ہے، کیونکہ اگر ہم نے صرف بارش کا انتظار کیا تو اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے تو ایمیزون کا یہ بچا ہوا حصہ بھی جلتے جلتے ختم ہو سکتا ہے۔ آپ ذرا سوچ کر دیکھیں کہ زندہ جاندار چیز، یعنی کہ یہاں پر رہنے والی تمام مخلوقات جس میں جانور، پرندے اور کیڑے مکوڑے سب شامل ہیں، وہ سب کے سب زندہ جل رہے ہیں۔ انٹرنیٹ پر اس کی ایسی تصویریں بھی سامنے آ رہی ہیں جن کو دیکھ کر انسان کا دل بھی دہل جاتا ہے، اور ایک کمزور دل والے کے لیے اس کو دیکھنا بھی بہت مشکل ہے۔ لیکن ہم صرف دعا ہی کر سکتے ہیں کہ کسی طرح سے اس ایریا کے اندر بارش ہو جائے تاکہ یہ آگ بجھائی جا سکے، یا پھر ہم سوشل میڈیا پر اس پر بات کریں، لوگوں میں اس کے درمیان اویئرنیس پھیلائیں تاکہ دنیا بھر کی حکومتیں اس ٹاپ ٹرینڈ کو دیکھ کر اس کے اندر شامل ہو سکیں اور اس آگ کو بجھانے کے لیے کوئی عملی اقدامات کریں۔ اس کے لیے آپ سوشل میڈیا پر سیو ایمیزون، سیو ارتھ کا ہیش ٹیگ بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم پوری دنیا کے اندر زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں، کیونکہ درختوں کا وجود ہم انسانوں کے لیے اور اس دنیا کے لیے بہت ضروری ہے۔ یا پھر ایسے کہیں کہ اگر درخت موجود نہ ہوئے تو ہم انسانوں کا اس دنیا پر رہنا بھی ناممکن ہو جائے گا۔ اس ویڈیو کو دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی اویئرنیس کے طور پر ضرور شیئر کریں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا تو اسے لائک کیجئے، اور مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔